ये वाला। हेलो फ्रेंड्स, तो वेलकम टू इंडिया टेक्निकल। आप मिला देख सकते हैं सर तो हमारे यहाँ पे बच्चा ये हाई बच्चों वैल्यू रजिस्टर, को ये वाला हाई वैल्यू रजिस्टर AC एसी लिंक का नेटवर्क मिला था। तो यहीं पे देखेंगे इस रजिस्टर पे सप्लाई आ रहा है। अब इसमें वैल्यू आ रहा है, कितना आ रहा है 38.3 का। तो ये किसका वैल्यू है? इस पीटीसी का, जो सॉफ्ट स्टार्ट के लिए लगा। ठीक है, अब यहाँ पे इस रजिस्टर पे वैल्यू आ गया। तो इसके अगले प्रोब से देखेंगे क्या इस ऑप्टो कपलर की 1 नंबर पे सप्लाई जा रहा है। अब यहाँ पे क्या लगा? आप भी ऐसे सीख सकते हैं। ज्वाइन करें इंडिया टेक्निकल उत्तम नगर। इसका वैल्यू है हमारा